कफ क्या होता है? फोर्सफुल एक्सपेक्टोरेंट टू क्लियर द एयर वे। मतलब जो अपना ये रेस्पिरेटरी ट्रैक्स है, रेस्पिरेटरी ट्रैक्स आ जाता है कहां से? ये ओरोफेरिंक्स आ गया, ओरोफेरिंक्स के बाद आगे ये ट्रैकिया आ गया, ट्रैकिया यहाँ से अपना ये एपिग्लॉटिस है, एपिग्लॉटिस के बाद ट्रैकिया, ट्रैकिया के बाद लंग्स, यहाँ पे आगे ब्रोंक्यूल्स। इन पूरी जो रेस्पिरेटरी ट्रैक है, रेस्पिरेटरी ट्रैक में कहीं से भी कोई इरिटेशन होगा तो उस इरिटेशन को क्लियर करने की कोशिश अपनी बॉडी करती है, तो क्लियर करने की कोशिश करती है, उसके कारण अपन को फोर्सफुल एक्सप्रेशन करते हैं, उसको बोलते हैं कफ। ठीक है, अब ये जो कफ है, इसमें जो अपन को कफ सिरप देना है उसमें अपन को डिपेंड करता है कि कफ सिरप किस टाइप का देना है और कितना रिलीफ उससे मिलेगा। कौन सा कफ सिरप किस टाइप के इन्फेक्शन में काम आता है। तो जो रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन है उसको अपन दो में डिवाइड कर सकते हैं, अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट और लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट। तो जो ट्रैकिया है, ट्रैकिया का बाइफर्केशन जहां से होता है, इसके ऊपर वाला पार्ट अपन मानते हैं अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट और उसके नीचे वाला पार्ट मानते हैं लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट। जो अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन है, अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन में जो भी अपन देंगे ना इन्फेक्शन है, तो यहाँ का सिक्रीशन नीचे जाने के चांस थोड़े कम होते हैं। मतलब यहाँ पे जो भी इन्फेक्शन होगा, तो अगर इसके कारण अपन को खांसी आ रही है या कफ हो रहा है, तो उसका ट्रीटमेंट में अपन ऐसा कफ सिरप प्रेफर करेंगे जो कि यहाँ पे सिर्फ जो इरिटेशन है, इरिटेशन को खत्म कर दे, यहाँ की जो ग्लूकोजा है उसको थोड़ा सा ऐसा कर दे कि वो इरिटेट ना हो ज्यादा, और इन्फेक्शन को ठीक करेंगे, और साथ में अपन को जो अपनी लेयर है ग्लूकोजा की उसको सोथिंग करते रहेगी। तो मतलब एक तरीके से एक लेयर बना देंगे उसमें, जिससे कि बार बार इरिटेशन ना हो। रही बात अब लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट की, लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में अगर इन्फेक्शन है तो अपन कोई भी ऐसा सिरप देंगे जिससे यहाँ जो ब्रोंकियोल्स हैं, ब्रोंकियोल्स कॉन्स्ट्रिक्ट हो गए हैं, उसके कारण यहाँ पे कफ जम रहा है, तो कोशिश करेंगे कि ब्रोंको डायलेटेशन हो जाए, यहाँ का इन्फेक्शन ठीक करने की कोशिश करेंगे, और साथ में ये कोशिश करेंगे कि यही कफ यहाँ जमा ना रह जाए, ब्रोंकियल से डायरेक्ट होकर वहां वापस ऊपर आए और निकले कफ। तो यहाँ वाले में सबको हमेशा जो सूथिंग वाला देना है और ऐसी चीज देनी है जिससे इन्फेक्शन ठीक हो जाए। यहाँ वाला जो कफ सिरप रहेगा उसमें ब्रोंकोडायलेटर ऐड हो जाएगा उसमें। ठीक है, और एक होता है सेंट्रल से जो अपना स्टिमुलेंट है वो कम करता है, जो ब्रेन से है ना, ब्रेन से जो कफ रिफ्लेक्स है वो ही कम कर देगा। तो कफ रिफ्लेक्स अगर यहाँ तक के इन्फेक्शन है इसमें देने में तो फायदा है, अगर नीचे वाले इन्फेक्शन है उसमें अगर अपन कफ रिफ्लेक्स ही खत्म कर देंगे तो जो इन्फेक्शन है यही का रह जाएगा और बढ़ जाएगा। तो कोई भी चीज ऐसी नहीं देनी है जिससे कि इस नीचे के इन्फेक्शन में कफ रिफ्लेक्स खत्म हो जाए। कोई भी अपन सेडेटिव नहीं देंगे, इसमें सेडेटिव दे सकते हैं यहाँ तक के इन्फेक्शन में, यहाँ नीचे वाले जो इन्फेक्शन है उसमें ना तो हमको सेडेटिव देना है, ना कोई ऐसी मेडिसिन देनी जो ब्रेन से लेवल पे आपको कफ रिफ्लेक्स को कम कर दे। ठीक है, तो कफ सिरप अब आते कितने टाइप के हैं? कंटेंट क्या क्या होते हैं कफ सिरप में? पहला डेक्स्ट्रोमेथोर्फोन, गवर्नमेंट में यही मिलता सर, और क्लोरफेनामाइड, और लिगोसल्ब्यूटामॉल, ब्रोमेक्सिन, लिगोसाल्ब्यूटामॉल, और ब्रोमहेक्सिन, और भी है सर, कोडीन, और टेरब्यूटेलिन। वो फर्क है।
अच्छा ठीक है, लगभग लगभग इतने ही रहते हैं। ठीक है, कफ सिरप में इतने ही कंटेंट होते हैं, कहीं डेक्स्ट्रोमेथासोन, क्लोरोफेनामाइन, गुआफेनासिन, लिवोसॉल्बिटामोल, ब्रोमहेक्सिन, फिनाइलेफ्रिन, कोडीन, टर्ब्यूटेलिन, डाइफेनहाइडामिन और अमोनियम क्लोराइड। लगभग जितने भी कफ सिरप हैं सब में इतनी कंटेंट से मिक्सचर होता है, किसी में किसी का मिक्सचर होता है, किसी में किसी का मिक्सचर होता है। अपन को कौन सा कफ सिरप अपन को यूज करना है उस पर डिपेंड करता है। अब आते हैं अपन दो चीजों में। पहला, पेशेंट को यूआरआई है, ठीक है। दूसरा, पेशेंट को एलआरटी है। यूआरआई एलआरटी दाना अच्छे से जाने लगे हो, अच्छा खासा उसके बाद बहुत ज्यादा रॉन्ग का ही आ रहे हैं, ठीक है, क्रेप्स आ रहे हैं, तो समझ में आ गया कि एलआरटी आई है। अब पेशेंट को कई बार पेशेंट बोलता है कि उसको एक्सपायरेशन बहुत ज्यादा आ रहा है, लेकिन एग्जामिनेशन में कुछ नहीं मिलता टेस्ट में। अब वो उसको कैसे क्लियर करें कि उसको यूआरआई है कि एलआरआई है ना। पेशेंट को यूजली हम मानते हैं कि अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में कफ में एक्सपेक्टेशन नहीं आता है और लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में आता है। तो पेशेंट की उसकी जो एक्सपेक्टेशन है उसकी क्वालिटी पूछनी पड़ेगी, क्वालिटी कैसी है। एक्सपेक्टेशन थोड़ा सा येलोइश आ रहा है, बिल्कुल वाइटिश आ रहा है, या फिर थिक आ रहा है। अगर बिल्कुल कंटिन्यूसली सेक्रीशन होता रहता है तो वो एलर्जिक रहता है। अगर एलर्जिक रहता है यूआरटीआई में भी फिर सेक्रीशन आने लगते हैं, तो उससे भी कोई अपन को बहुत ज्यादा दिक्कत नहीं है, वो भी यूआरटीआई में ही गिरा जाएगा। तीसरा आता है, पेशेंट को हेमोप्टाइसिस हो रही है। चौथा, ये तो 3 टाइप हो गए। चौथा है, पेशेंट को सीवियर नाइट में ड्राई कफ होता है। ज्यादा इस टाइप के पेशेंट ही आते हैं, 4 टाइप के पेशेंट अपने पास। इन टाइप में किस किस का कौन कौन सा अपन को यूज करना पड़ेगा वो देखते हैं। अब आते हैं यूआरटीआई। यूआरटीआई सबसे सिंपल है, इसमें अपन को क्या क्या चीजें देनी पड़ेगी। एक अपन को देना पड़ेगा एंटी एलर्जिक, और एक दूसरी चीज देनी पड़ेगी सूथिंग एजेंट। सूथिंग एजेंट मतलब कि जो म्यूकोजा को सूथ करके रखे। तो जो क्लोरोफेनारामाइन, फिनाइलेफ्रिन, डाइफेनहाइडामाइन, ये 3 चीजें हैं एंटी एलर्जिक कफ सिरप हैं, ठीक है। तीनों चीजें एंटी एलर्जिक का काम करती हैं। इनमें से कोई भी एक कंटेंट का दे सकते हो आप कफ सिरप में, देख लो कोई भी एक कंटेंट इसमें से मिल रहा हो तो आप ये देख लो, ये करेगा एंटी एलर्जी का काम। सूथिंग एजेंट का काम करेगा डेक्स्ट्रोमेथॉर्फोन, गुआफेनासिन, अमोनियम क्लोराइड, ब्रोमहेक्सिन, ये क्या करेंगे, सूथिंग एजेंट का काम करेंगे। तो इनका एक ज्यादातर एक कफ सिरप में एक सूथिंग एजेंट होता है, एक एंटी एलर्जिक होता है। इसके अलावा कई बार सिरप में दो सूथिंग एजेंट ऐड कर देते हैं, तो 2 सूथिंग एजेंट ऐड करना तो ज्यादा अच्छा है। तो आप जब भी कफ सिरप देते हो तो उसके पहले कंटेंट देख लो, लगातार आप कफ सिरप का कंटेंट देखते रहोगे तो समझ में जाएगा कौन सा कफ सिरप ज्यादा अच्छा है। तो यूआरटीआई में सिंपल सा ये कफ सिरप देना है आपको। एलआरटीआई आ रहा है, एलआरटीआई में आपको ये कफ सिरप के साथ साथ उसमें लिवोसॉल्बिटामोल या टर्ब्यूटेलिन, ये है क्या, ब्रोंकोडायलेटर है। ये दोनों में से किसी एक को ऐड करना पड़ेगा। कई में ये होता है, कई में ये होता है, दोनों ही ठीक है, ठीक है। लिवोसॉल्बिटामोल से कई पेशेंट को टैकीकार्डिया ज्यादा देखा गया है, टर्ब्यूटेलिन से टैकीकार्डिया कम देखा गया है। तो ऐसे पेशेंट जिनको कार्डियक पेशेंट है उनमें अपन प्रेफर करते हैं कि टर्ब्यूटेलिन कंटेनिंग कफ सिरप दें, जिससे कि टैकीकार्डिया भी ज्यादा ना हो। घबराहट भी होने लगती है सिरप से। हाँ, सिरप से ये लिवोसॉल्बिटामोल कंटेनिंग उससे घबराहट होने लगती है। यही नहीं समझ पेशेंट सर उसमें यही नहीं समझ पाता कि खांसी के सिरप से कैसे होगा, कई आते हैं कभी। तो अब आता है हेमोप्टाइसिस। पेशेंट को हेमोप्टाइसिस हो रही है तो अपन को किसी भी कंडीशन में पेशेंट को खांसने नहीं देना है, क्योंकि कैसे तो खांसेगा तो वहां की जो ग्लूकोजा है और डिस्ट्रॉयड होगी और डिस्टर्ब होगी और उसको हेमोप्टाइसिस के चांसेस ज्यादा होंगे। ऐसे कंडीशन में जो सेंट्रल जो कफ सिरप सप्रेसेंट होता है उसको सेडेट करना पड़ेगा। सेडेट किसी भी तरीके से, या तो डायज़ेपाम देके करो या तो फिर कोडीन देके करो, या फिर इंटरेक्टेबल नाइट ड्राई कफ होगा, इसमें भी आपको कोडीन का यूज बहुत अच्छा है। तो ये दो ऐसे चीजें हैं जिसमें अपन को कोडीन का यूज करते हैं जब पेशेंट को बहुत सीवियर ड्राई कफ हो रहा हो या फिर पेशेंट को हेमोप्टाइसिस हो रही है। इन 2 कंडीशन में अपन को कोडीन कंटेनिंग कफ सिरप देना पड़ता है। बाकी तो सब पता ही है अपन को, ठीक है। लगभग इतनी ही कफ सिरप में होते हैं। सर टैबलेट में भी यही रहती है। टैबलेट में एक अपने पास कफ सिरप में टसिन डीएमआर है टैबलेट अवेलेबल, उसमें ब्रोंकोडायलेटर नहीं है। ब्रोंकोडायलेटर के अलावा ये सब चीजें हैं, सब चीजें मतलब नहीं। टसिन डीएमआर कंटेंट देखना उसमें सब है, बहुत सारे 5 चीजें हैं उसमें लाइन से। सर जिनको लॉन्ग टर्म कफ रहता है, मतलब 2-3 महीने से है कफ, सर ये है स्टैंड के पास
लॉन्ग टर्म जो कफ होता है उसमें तो अपन को कॉज ही देना पड़ता ना, एलर्जिक है, एंटी एलर्जिक ओरल टेबलेट भी साथ में देनी पड़ेगी। कफ में इतने ही ऑप्शन अवेलेबल है अपने पास, सिर्फ साथ में अंडरलाइन कॉज को ट्रीट करो आप, वो अलग चीज़ है। कफ सिरप में अपन क्या क्या दे सकते हैं अपन को वो डिस्कस